सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल इंडिया चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो देखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका टेक्निकल इंडिया यूट्यूब चैनल पर। आज आपसे हम बात करने वाले हैं Vivo Y83 के बारे में, जो मार्केट में लॉन्च हो चुका है। और यहाँ पे आपसे बात कर लेते हैं कुछ स्पेस की, इसकी कुछ डिटेल्स की जो बॉक्स पे दी गई है। यहाँ पे मिल जाता है आपको 6.22 इंच इसका फुल एच डी प्लस का डिस्प्ले। और यहाँ पे मिल जाता है आपका 4 GB रैम, 32 GB की स्टोरेज, 13 मेगापिक्सल का रियर कैमरा। और यहीं पे मिल जाता है आपको फेस एक्सेस का ऑप्शन। तो यहाँ पे हम इसे ओपन कर लेते हैं, जान लेते हैं इस फ़ोन का लुक क्या है, बॉक्स कंटेंट क्या है और अदर स्पेसिफिकेशन इस फ़ोन में आपको क्या मिलता है। सो गाइस, सबसे पहले हम इसका अनबॉक्सिंग कर लेते हैं, दिखाते हैं आपको इस फ़ोन के साथ में बॉक्स कंटेंट क्या क्या मिलने वाले हैं। तो सबसे ऊपर की साइड आपको मिल जाता है एक बॉक्स जिस पे वीवो लिखा हुआ है, और उसी के अंदर आपको मिल जाता है एक सिलिकॉन बैक केस, और मिल जाते हैं कुछ वारंटी कार्ड, मेन्यू कार्ड। इसी के ऊपर मिल जाता है आपको सिम इजेक्टर टूल। और सेकंड आपको मिल जाता है यहाँ पे IMEI नंबर, कुछ स्टिकर। मोबाइल को हम अभी साइड में रख देते हैं। और यहाँ पे मिल जाता है आपको एक नॉर्मल सी एक एयरफोन। और यहाँ पे मिल जाता है कि आपको एक डेटा केबल, जो आपके फ़ोन को चार्ज करने में हेल्प करेगी चार्जर एडेप्टर के साथ। और इसी के साथ में मिल जाता है आपको एक 2 एम्पेयर का नॉर्मल चार्जर, जो आपके फ़ोन को चार्ज करने में हेल्प करेगा। सो गाइस, ये थे वो कुछ बॉक्स कंटेंट्स। बात कर लेते हैं मोबाइल हैंडसेट की। तो हमारे पास यहाँ पे इसका गोल्डन कलर का वेरिएंट है। और मैं आपसे लुक की बात करूँ तो लुक काफ़ी अच्छा है इस फ़ोन का। ग्लास बॉडी में पीछे 2.5D ग्लास का सपोर्ट दिया हुआ है। बैक में फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाता है, 13 मेगापिक्सल का कैमरा है। और यहाँ पे नीचे की साइड आपको मिल जाता है 3.5 mm का जैक, माइक, और यहाँ पे चार्जर का स्लॉट मिल जाता है। और मिल जाता है आपको सिंगल एक स्पीकर। साइड में बात करूँ आपसे, एक पावर ऑन बटन है, वॉल्यूम अप वॉल्यूम डाउन बटन। साइड में आप सिम ट्रे का यूज़ कर सकते हैं। नॉन हाइब्रिड फ़ोन है, 2 सिम प्लस मेमोरी कार्ड का यूज़ कर सकते हैं। स्पेसिफिकेशन की बात करो तो 6.3 इंच का HD प्लस का डिस्प्ले है। PPI जिसमें आपको मिलता है 270 मिल जाती है आपको। 4 GB की रैम, 32 GB की स्टोरेज, जिसे आप बढ़ा सकते हो 256 GB तक। इसी के साथ में आपको मिल जाता है हीलो P22 का प्रोसेसर, जो कि काफ़ी अच्छा प्रोसेसर है, भी लेटेस्ट है मीडियाटेक का। और यहाँ पे आपको डुअल सिम 4G वोल्टी का सपोर्ट मिल जाता है। आप 2 जियो के सिम भी इसमें वन टाइम पे यूज़ कर सकते हैं। और इसी के साथ आपको बैटरी की बात करूँ तो 3260 mAh की इस फ़ोन में बैटरी मिल जाती है आपको। एंड्रॉयड की बात करूँ आपसे तो 8.1 एंड्रॉयड सिस्टम मिल जाता है, फनटच 4.0। और इसी में आपको मिल जाते हैं कुछ यूनिक खास फीचर्स देखने के लिए। बात करूँ ये आप प्राइस की, तो ये आपका 14,990 रुपीज़ में मार्केट में लॉन्च हुआ है। 14,990 में इंडियन मार्केट में लॉन्च हुआ है। और यहाँ से बात करूँ इस फ़ोन का लुक, तो काफ़ी अच्छा लुक है यहाँ पे। और टच क्वालिटी की बात कर लेते हैं यहाँ पे, तो टच क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। HD प्लस डिस्प्ले में आपको ये फ़ोन मिलता है। टच क्वालिटी भी इस फ़ोन की काफ़ी अच्छी आपको देखने के लिए मिलेगी। कुछ अबाउट में जाके चेक कर लेते हैं। यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शंस मिलते हैं। एंड्रॉयड जो मैंने आपको बताया ओरियो पे वर्क कर रहा है यहाँ पे। और मिल जाते हैं कुछ अदर डिटेल्स। प्रोसेसर यहाँ पे ऑक्टा कोर आपको देखने के लिए मिल जाएगा इस फ़ोन में। 4 GB की रैम के साथ होगा। डुअल सिम 4G वोल्टी पे वर्क कर रहा है। बात कर लेते हैं इस फ़ोन के कैमरे की। कैमरा क्वालिटी इस फ़ोन का कैसे आपको देखने के लिए मिल जाएगा, जो कि 13 मेगापिक्सल का रियर कैमरा है। यहाँ पे कुछ ऑप्शन भी है, पोर्ट्रेट मोड का ऑप्शन आपको मिल जाता है, फेस ब्यूटी का ऑप्शन मिल जाता है। तो जूम कर लेते हैं। सो गया, यहाँ पे जूम करने के बाद हमने चेक किया तो कैमरा का क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, पिक्सल्स आउट नहीं हो रहे हैं इस फ़ोन के। यहाँ पे फेस ब्यूटी का ऑप्शन मिल जाता है, पैनोरामा मोड का ऑप्शन आपको मिल जाता है, प्रोफेशनल मोड का ऑप्शन मिल जाता है। और यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स का ऑप्शन भी आपको साइड में देखने के लिए मिल जाएगा। आप डॉक्यूमेंट्स इसमें डायरेक्टली स्कैन कर सकते हैं। और यहाँ पे नीचे की साइड आपको पोर्ट्रेट मोड का ऑप्शन मिल जाता है। एक फ़ोटो क्लिक करके देख लेते हैं यहाँ पे।
पोर्ट्रेट मोड की बात करो तो यहाँ पे इसका अच्छा है, एवरेज वर्क कर रहा था। यहाँ पे सेटिंग में चेक कर लेते हैं। कैमरा क्वालिटी मैं आपको दिखा ही चुका हूँ, कैमरा इसका अच्छा। यहाँ पे वीडियो में आपको फुल HD तक का सपोर्ट मिलता है वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए। और यहाँ पे सेटिंग में आपको कुछ यूनिक फीचर्स मिल जाते हैं। डुअल ऐप्स, ऐप क्लोन का ऑप्शन, गेम मोड्स का ऑप्शन आपको मिल जाता है। यहाँ पे मिल जाता है आपको फेस अनलॉक के लिए ऑप्शन, जिसे आप यूज में ले सकते हैं। फेस अनलॉक भी यहाँ पे इसका फास्ट है, वीवो जो देता है काफ़ी अच्छा फेस अनलॉक देता है। और इसी में आपका कुछ इंटरनल फीचर्स काफ़ी अच्छे नेविगेशन कीज का ऑप्शन आपको इस फ़ोन में मिल जाता है। कुछ एप्लीकेशन जो आपको इनबिल्ट मिलती है, व्हाट्सएप, फेसबुक, जो कंपनी से आपको यहाँ पे इनबिल्ट मिलती है, आपको डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं है। प्लस इसमें आपको ऑप्शन मिलेगा आपको डेमो वीडियो प्ले करने के लिए। अगर आप डेमो वीडियो इस फ़ोन की प्ले करना चाहते हैं तो आपको ऑप्शन मिलता है, जिसे आप डायल करेंगे *1111#। आप वीवो के किसी भी फ़ोन में ये नंबर डायल करते हैं तो आपको डेमो वीडियो देखने के लिए इस फ़ोन में मिल जाती है। ये डेमो वीडियो होती है, नॉर्मली अगर आप फ़ोन में प्ले करते हैं, आप इस फ़ोन को डेमो वीडियो पे प्ले करके रख सकते हैं, कंटिन्यू ये चलता रहेगा। इसे बंद करने के लिए ऑप्शन भी *1111# होता है। अगर आप इस ऑप्शन को दोबारा बंद करना चाहते हैं, दोबारा प्ले करने के लिए सेम आपको डायल करना होगा *1111#। सो गाइस, इस वीडियो में अभी इतना ही है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। इस फ़ोन से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो हमें कमेंट कीजिए। धन्यवाद।